हेलो एवरीवन, कैसे आप सारे लोग। तो आई होप अच्छे ही होंगे। आज मैं जा रही हूँ पार्क में टहलने और आज का मौसम बहुत ही अच्छा है, सुहाना सुहाना मौसम है। तो अभी मैं पार्क पहुंचने वाली हूँ और मैं आपको पार्क में जाके वहाँ का व्यू भी दिखाती हूँ कि कैसा है वहाँ का व्यू। तो मैं अभी पार्क आ गई हूँ, आप लोग देख सकते हैं ग्रीनरी कितनी ज़्यादा है यहाँ पे।